असल कैसे हैं सब खरीद से उम्मीद करता हूँ आप खरीद से होंगे ठीक ठाक होंगे फिटफाट हो गए बम्बाट होंगे अल्हम्दुलिल्लाह एक नई वीडियो के साथ आज, आज आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ जैसे कि पिछली वीडियोस में मैंने बताया था रजब भाई का और डक्की भाई की वीडियोस में उसके बाद एक और वीडियोस पहले लगाई थी कि जो फैश्म फैला रहे हैं तो मैंने एक और वीडियोज़ ले कर आया हूँ तो अब मैं अकाउंट का नाम तो नहीं बता सकता मैंने आपको बताया था तो आपका रिएक्शन का इंतज़ार है कि आप कितना सपोर्ट करते हैं उस वीडियोस को अगर उस वीडियोस को सपोर्ट करेंगे तो इन मैं नेक्स्ट उनको एक्सपोज ज़रूर करूंगा तो मतलब ये है कि यार गलत चीज़ है ए, हम इस्लामी जमहूर पाकिस्तान में रहते हैं और वो ऐसी फैमिली है जो उनकी तकरीबनबा मैंने जो तहक़ीक की है जो सुना है कि उनकी बच्ची भी तकरीबन 10-11 साल से भी ऊपर है जो उनकी वीडियोस बनाती है आ, उन फैमिलीज़ की तो वो ग़लत एक्टिविटी करते हैं और गलत आ, ऐसे से मैं क्या बताऊँ अभी ये देख सकते हैं वीडियोस पे मैं नीचे आपको दिखाता भी है। जो है ना वो आज जो पिछली वीडियोज़ लगाई है ना उससे भी हज़ार गुना ज़्यादा इसको हदें एक तो हद होती है हदें पार कर दी हैं ठीक है थीके? कि मैं अफसोस होता है उन पर कि आप क्या पैगाम दे रहे हैं माशरे में अपने घर वालों को अपने फैमिली में अगर आपकी कोई फैमिली है या अड़ोस पड़ोस में कि आप क्या कर रहे हैं अफसोस तो मुझे लग रहा है यकीन करें शर्म बाढ़ दिखाने से चंद हज़ार डॉलर या चंद सौ डॉलर के लिए अपनी इज़्ज़त दाव पे लगा रहे हैं तो क्यों अपने कब्र को जो है ना ऐसा गुनाह से भर रहे हैं तो अल्लाह पाक की ज़ात को आप क्या कल जो है ना जवाब देंगे तो ये तो हर इंसान ने मैंने भी जवाब देना है जो मेरे गुनाह होंगे दुनिया मैंने किए हैं उसका एक एक जो है ना मुझे गुनाह का हिसाब देना पड़ेगा तो आपसे रिक्वेस्ट है आपके बच्चे हैं आप इज़्ज़त से कमाएं आप YouTube पे आपको कोई मना तो नहीं कर रहा आप फैमिली व्लॉग बनाएं अच्छी अच्छी बातें करें जब उठें सुबह उसके बाद घर में जो कम काज है काम काज हैं आप सिर्फ ये कहते हैं कि हमें जल्दी हम गलत एक्टिविटी करके गलत पार्ट दिखा के जिसम के कुछ ऐसे आजाद दिखा के अगर हम ऐसा करेंगे तो हम जल्दी ठीक है आपके बीस बाईस हज़ार सब्सक्राइबर हैं आपने गलत एक्टिविटी करके ही आपने सब्सक्राइबर हासिल की हैं और वो भी देखने वाले मैंने कमेंट्स पढ़ता रहता हूँ मुझे शर्म आती है वो कमेंट्स में ऐसी ऐसी बातें करते हैं कि उनको और ज़्यादा जो है ना वो आ, कहते हैं कि पावरफुल हो जाते हैं कि यार लोग तो हमें देख रहे हैं चलो और कुछ अच्छी इससे भी ज़्यादा एक्टिविटी करते हैं और इस वीडियोस में ना सारी हदें पार कर दी हैं इस फैमिली ने मुझे शर्म आती है देख लें खुद देख लें कि मैंने कुछ पार्ट दिखाए हैं मैं यार यार उनका चेहरा नज़र ना आए लेकिन मुझे शर्म आ गई है लेकिन उन्हें शर्म नहीं आई कि यूट्यूब पर ऐसे ऐसे गलत एक्टिविटी करके अपनी बच्ची से वीडियो बनवा रहे हैं उनके बच्चे फिर रहे हैं फिर बाहर टूल में आउट आउटिंग पे जाते हैं टूल में जाके क्या गलत एक्टिविटी करते हैं मैं उन चीज़ों का नाम नहीं ले सकता मुझे ख़ुद शर्म आती है तो ये देख लें ये हालात हैं इनके कि एक अपने घर में रह कर जहाँ वो रह रहे हैं पंजाब में हैं या किसी भी इलाके में हैं यार ऐसा नहीं करना चाहिए तो उन्हें सोचना चाहिए कि ये ब्लॉगिंग इस तरह ना करें कोई सामने जब वो देखेंगे फेसबुक पे या यूट्यूब पे वो ऐसी एक्टिविटी देखेंगे तो क्या वो यंग जनरेशन जो है वो क्या इससे बच पाएगी कभी भी नहीं क्योंकि जो छोटे बच्चे हैं गलबा दो चार पाँच साल आजकल आपको पता है कि टेक्नोलॉजी का दौर दो, है चार साल पाँच साल छः साल आठ साल दस साल उससे भी ऊपर जब वो देखेंगे जब स्कूल के जब मिच्योर हो जाते हैं स्कूल से यानी कि फिर कॉलेज में जाते हैं कॉलेज से फिर यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो फिर वो क्या आप बताएं ना कि आप क्या पैगाम दे रहे हैं लोग इसीलिए तो आपको कमेंट्स करते हैं गलत गलत आप इस तरह जो है ना कहते हैं कि भाई पावरफुल मिल जाती है आपको पावर मिल जाती है कि भाई ज़बरदस्त हमें तो अच्छे अच्छे कमेंट्स आ रही हैं ठीक है आप बनाते रहो बनाते रहोगे तो आप गलत कर रहे हैं क्यों आपने कब्र भी खराब कर रहे हैं और आपके हस्बैंड भी आपको मना नहीं करते इज्जतदार जो लोग होते हैं इज्जतदार जो घर वाले होते हैं ना वो कभी भी इस तरह की गलत एक्टिविटी करके और इस तरह की इस पैसे पर लानत हो जो गलत एक्टिविटी करके गलत पार्ट्स दिखा के जिसम के ऐसे से गलत मैं भी क्या बताऊँ कैसी चीज़ें दिखा के लोग यंग जनरेशन देख रही हैं कोई अपनी फैमिली के साथ आपका ब्लॉग नहीं दे सकता मैं कहता हूँ कि शर्म आती है इंसान को कि आपका फैमिली के साथ ये ब्लॉग ये हालात हैं आपके कि ये भाई साहब क्या कर रहे हैं आपके साथ क्या हो रहा है और आप क्या कर रही हैं है, है उस वीडियोज़ बनाई है मुझे उम्मीद है इन उससे भी अच्छा रिएक्शन आप तमाम ने सपोर्ट करना है और इनको इन नेक्स्ट एक्सपोज करेंगे ताकि इन्हें खुद शर्म आए और वो इस तरह की बेलॉगिंग छोड़ दें बेशक जिस तरह मर्ज़ी और करें लेकिन गलत एक्टिविटी ना करें फैमिली बेलॉगिंग बनाए ताकि आपको लोग पसंद करें और रब की ज़ात उसमें और बरकत डालें और आपके बच्चे पढ़े हैं उसके बाद क्या फ़ायदा आप गलत गलत एक्टिविटी करके आप ऐसे ऐसे काम करेंगे तो आ, कोई लोग आपको जो है ना दुआएँ देगा हर बंदे के मुँह में गाल ही निकलेगी कि यार कोई अच्छी फैमिली वाला होगा ना वो गलत आपको इस तरह की गलत ही एक्टिविटी करेगा और गलत ही आपको रिस्पॉन्स देगा इसलिए प्लीज़ ना करें तो आज की वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाजमी फ़ीडबैक ना वीडियो मतलब अच्छी तो क्या है यार अच्छी मैं तो नहीं इसको अच्छी समझता मुझे तो शर्म आती है मतलब ये है कि उनको एक्सपोज़ करने के लिए मेरी सिर्फ कोशिश मेरी और कुछ भी नहीं है ठीक है मेरी कोशिश है कि यार वो हम पाकिस्तान हैं इस्लामी ममालिक है इस्लामी, इस्लामी जमहूरी पाकिस्तान हैं हम इस तरह की गलत एक्टिविटी करने से कुछ भी नहीं मिलने वाला ठीक है आप आज ज़िंदगी ज़िंदा हैं कल आप फौत हो जाए कब्र में चले जाए तो क्या आपको मिलेगा मुझे बताएं ना ज़रा हिसाब तो हमने भी देना है सब चीज़ का देना है एक एक चीज़ का देना है कब्र में ठीक है लेकिन आप आज करेंगे तो अपना भी नुकसान कर रहे हैं अपने बच्चों को भी नुकसान कर रहे हैं और घर में रिलेटिव फैमिलीज़ का वो क्या कहेंगे इस तरह ना करें फैमिली वे लोगों कितने कितनी, -कितनी लोग अच्छी वे लोग करते हैं गाँव में देहातों में तरह तरह के करते हैं लेकिन बस क्या करें अल्लाह पाक आपको हतायत दे और इस रास्ते से वापस आ जाए तो अच्छा होगा तो इस वीडियो को ज़्याद ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और शेयर करना और उन तक पहुँचाना और जनक व लाजमी सब्सक्राइब करना इन अकाउंट हैं अगर अच्छा रिस्पॉन्स आपका आना स्टार्ट हो गया तो इन शाला जो इससे भी बदतर है ना उनको भी एक्सपोज करूँगा कि यार वो भी रुक जाएँ इससे बेहूदा जो लैंग्वेज यूज़ करते हैं गालियाँ निकालते हैं ऐसी ऐसी तीन चार कॉलेज की लड़कियाँ हैं इतनी गंदी गंदी वो गालियाँ निकालती हैं अस्तफर मैं कानों को हाथ लगाता हूँ कि वो बंदा लैंग्वेज यूज़ करती हैं लेकिन सुन नहीं सकता उनको भी इन बहुत जल्द एक्सपोज करूँगा उनका भी नाम बताऊँगा लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है इन अच्छा रिस्पांस देना वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना चैनल को ज़्यादा ज़्यादा सब्सक्राइब करना बस मुझे यही है कि यार ये इस तरह की ब्लॉगिंग से अच्छा व्लाग बनाएं मुझे और कुछ भी नहीं है बेशक जो मर्ज़ी करें मेरा कुछ ही उनसे लेन देन नहीं है लेकिन मैं कहता हूं कि यार एक फैमिली है इज़्ज़तदार हैं उनके बच्चे हैं इस तरह कल वो देखेंगे तो वो क्या रिएक्शन उनका क्या रिएक्शन हो उनने कल जवान होना है कि हमारा माँ बाप इस तरह वीडियोज़ बनाता था हम भी इस तरह यशी करेंगे इसलिए ना करें उम्मीद है इन नेक्स्ट वीडियो में आपके और व्लाग के साथ हाजिर होंगे बस आपने रिस्पॉन्स देना अच्छी वीडियो को लगे तो लाजमी फीडबैक दे दीजिएगा अपना बॉस रख्या रखें अल्लाह पाक आपका हमीना सर सदर सलामत रहें खुश रहें आबाद रहें आमिर अल्लाह ने के बाद